आज चुड़ैल मुझे खा जाएगी। अगर उसका बच्चा नहीं मिला तो इस केले को तोड़ कर देखता हूँ, शायद इसके अंदर छुपा हो। इसमें तो नहीं है। अब क्या होगा? इस हाथी को तोड़कर देखता हूँ। मुझे लगता है चुड़ैल का बच्चा इसी के पेट में छुपा है। चुड़ैल का बच्चा तो इसमें भी नहीं है। आज तो चुड़ैल मुझे खा ही जाएगी। इस अंडे में तो पक्का चुड़ैल का बच्चा छुपा होगा। इसे तोड़ता हूँ। इसे देखने से पहले रुक जा बेटे, मुझे पता है कि तुम्हारे फोन में मैजिक नहीं हो रहा है। मैजिक करने के लिए सबसे पहले लाइक और सब्सक्राइब करना है, फिर इस जादुई बटन पर दबाकर यूज दिस साउंड पर दबाकर रखोगे तो इस तरह मैजिक होगा। यकीन नहीं हो रहा तो बेटा तू खुद ही करके देख ले। अरे दोस्तों, ये रहा, चुड़ैल का बच्चा, जान बच गई।